अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे बहन भाइयों, क्या हाल है आप सबका? सब खैरियत से हैं। उम्मीद करती हूँ सब अपने अपने घरों में खुश खुरम रह रहे होंगे। अल्लाह पाक आप सबको अपनी हिफाजत में रखे और इस वबा जो फैली हुई है इसमें आपको बचाए रखे। आमीन आमीन। अभी मैं अपना ब्रेकफास्ट बना रही हूँ और मैंने कहा सुबह सुबह मैं जो है ना वो व्लॉग शुरू करती हूँ और अपने बहन भाइयों से भी थोड़ा बात कर लेती हूँ। आपको अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे और आप मेरी पूरी वीडियो देखें, अगर अच्छी लगे तो सब्सक्राइब और लाइक का बटन ज़रूर दबाएं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सब मेरे वीडियो बड़ी शौक़ से देखते हैं, तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो आप मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखा करें। ये मेरा ब्रेकफास्ट है और बच्चे भी बस कोई कॉर्नफ्लेक्स खाता है, कोई आइसक्रीम से, कोई किस तरह बोलते हैं कि ये सुबह सुबह लाइट ब्रेकफास्ट ठीक है मम्मी। तो मैंने कहा चलो ठीक है, आज उनका मूड नहीं हो रहा अंडा ब्रेड खाने का, तो मैं विटामिक्स में थोड़ा ज़्यादा दूध देती हूँ, मुझे पसंद है इस तरह दूध वाला। तो चलें फिर मिलते हैं। आज हम बना रहे हैं चिकन पुलाव। ये बन रहा है, टमाटर डाल दिए हैं और अभी ये मसाले सारे रखे हैं, डाल दीजिए इसके अंदर। ये चावल और ये पड़ा हुआ है चिकन डीप फ्रोस्ट होने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी मैंने ये सारा छोटा छोटा काट लिया, इसमें टमाटर, क्यूकम्बर, शिमला मिर्च रेड वाली और ये छोटी छोटी मूलियाँ और सारा कुछ काट लिया। अभी इसको हम योगर्ट बनाते हैं।
कितना लंबा लंबा चावल है। ये देखिए कितना लंबा लंबा चावल बना है। तैयार की गए। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइटम का बटन ज़रूर दबाएं। शुक्रिया बहुत बहुत। अपनी दुआओं में याद रखना। अच्छा, खुदा हाफिज़।